स्वागत है दोस्तों आपकी ओके अनबॉक्सिंग में। तो ये मेरा फर्स्ट वीडियो है, तो सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूले और बेल आइकन कॉल पे सेट कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए। मेरा और एक चैनल है श्लोक मैजिक, उसको भी जाके सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूले। वो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। चलो बढ़ते हैं अनबॉक्सिंग की तरफ। आज मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ मैक्सट्रॉन गोल्ड। इसकी बॉक्सिंग तो मुझे अच्छी लगी। पैकिंग या आपको मार्केट में या स्टेशनरी शॉप में 100 रुपये में मिल जाएगा। इसे आप वापस बंद भी कर सकते हैं। ये ऐसे बॉक्स में मिल जाता है। इसकी क्वालिटी भी अच्छी है। ये जर्मनी का पेन है, अब देख सकते हैं मैक्सट्रॉन गोल्ड। इसमें आप रोबोमैक्स, ट्राईमैक्स किसकी भी रिफिल लगा सकते हैं। चलो अभी इसे लिख के देखते हैं कैसे चलता है। देखते हैं कैसे चलता है। आप देख सकते हैं कितनी स्मूथ चल रहा है। जो सादा मैक्सट्रॉन रहता है वो थोड़ा ऐसे खर खर चलता है, पर ये बहुत स्मूथ चलता है। आप इसे ले सकते हैं। तो बाय दोस्तों, अगली वीडियो में मिलेंगे।